السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما الحمد لله على كل حال واعوذ بالله من حال اهل النار محترم سامعین و ناظرین, یہ جو موضوع مجھے دیا گیا ہے آج, ہر طرف ایک ہی بات ہے کہ جی ہمارا گھر برباد ہوا ہوا ہے, بیماری نہیں جا رہی, مختلف تکلیف کا لوگ اظہار کرتے ہیں, پھر اس کے باوجود ہم ان سے نہیں پوچھتے جو اس کے بارے میں جانتے ہیں, اپنے اپنے تئیں جو بنا بنایا نظام ہے اس سلسلے میں پہ آنکھیں بند کر کے لوٹ رہے ہیں, ایمان بھی لوٹ رہا ہے, پیسہ بھی لوٹ رہا ہے اور عزتیں بھی لوٹ رہی ہیں. بعض لوگ ان بحثوں میں الجھا دیتے ہیں لوگوں کو, نہیں کچھ نہیں ہوتا, کوئی جنون نہیں ہے, نعوذ باللہ. میں نے بعض ایسے, میں ان کو جاہل عالم بولوں گا, ان کے منہ سے سنا کہ یہ کیا بکواس ہے, کوئی نہیں ہوتا جن, ہم اشرف المخلوق ہیں, وہ ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. تو کرونا جن سے بڑا ہے چھوٹا ہے؟ کرونا نے تو ساری دنیا کو بھکا دیا, اور اللہ نے تو جن کو طاقت دی ہے, شیطان کو اللہ نے طاقت دی, اور سارے جن شیطان نہیں ہوتے, جیسے سارے انسان اچھے نہیں ہوتے اس طرح سارے جن بھی شیطان نہیں ہوتے. شیطان ایک جبلت ہے, وہ انسان میں بھی ہو سکتی ہے, جن میں بھی ہو سکتی ہے. نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہم رہنمائی لے سکتے ہیں, آپ نے ہر چیز کے بارے میں ہمارے اپنے اللہ کے فضل سے, اللہ کی دی ہوئی نعمتوں سے ہمیں نوازا, اپنے دعائیں آپ نے چھوڑی ہمارے لیے, یہاں تک کہ شیطان کو اللہ نے جو طاقت دی, اتنی طاقت دی ہے کہ جب تک ہم اللہ کی پناہ میں نہ آئیں تو ہم اس سے بچ نہیں سکتے. سب سے بڑا کام, سب سے بہترین کام قرآن کا پڑھنا اور پڑھانا ہے, لیکن اللہ فرماتے ہیں کہ جب تم, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, فاذا قرات القرآن فاستعذ باللہ من الشیطان الرجیم, جب تم قرآن پڑھنے لگو تو میری پناہ میں آ جائے کرو شیطان رجیم سے. کیوں کہ اس کا زور ان پر نہیں چلتا. انہ لیس لہ سلطان علی الذین آمنوا وعلی ربہم یتوکلون, اس کا زور ان پر نہیں چلتا
जो अल्लाह पर ईमान लाते हैं और उस पर तवक्कल करते हैं। इन्नमा सुल्तानु यतवल्लौनु वल्लदीनहुम बि मुशरिकून, इसका जोर तो उन पर चलता है जो मुशरिक, जो शिर्क करते हैं, जो उसको अपना दोस्त मानते हैं। अब हर घर से यही आवाज आती है कि ये हमारे घर में जिन्नात है, कपड़े कट रहे हैं, खून के छींटे आ रहे हैं, बच्चे लड़ते हैं आपस में, मियां बीवी का नहीं आपस में, बीमारी का पता नहीं चल रहा। और फिर बाद ऐसे लोग हैं जो आपको इस तरफ से हटाने के लिए अपनी अकली दलीलों से कहते हैं ये हो ही नहीं सकता, जिन कैसे चोरी कर सकते हैं, अगर चोरी करनी हो तो बैंक ना लूट लें, ऐसे होती है ना सवाल, जिन कैसे बीमारी लगा सकते हैं। आओ नबी से पूछते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत फरमाई आपने, आप मदीने में तशरीफ लाते हैं, महाजरीन में जितने सहाबी आपके साथ आए सब बीमार हो गए, अजीब किस्म का उनको बुखार, अजीब उनको तकलीफें, कि यहां तक कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह पता चला कि अबू बकर और बलाल भी बीमार हो गए रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम परेशान हो गए। अब कोई दुआ दारू उन पर असर नहीं कर रहा, बीमार हो गए फिजिकली। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ फरमाते हैं अल्लाह से, क्या अल्लाह मदीने की फजा को मक्के जैसा कर दे, बल्कि उससे भी बेहतर कर दे, और मदीने के साह में बरकत डाल दे, साह तोल, और मदीने का बुखार जोफा में ले जा। अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत मुबारक थी कि सुबह फजर के बाद सहाबा से ख्वाब सुना करते थे। उस दिन आपने पूछा, किसी ने ख्वाब ना, आपने बस फरमाया कि मैंने आज एक ख्वाब देखा है, मैं परेशान था बहुत साथियों की बीमारी की वजह से, तो मैंने अल्लाह से ये दुआ की, मैं ख्वाब में देखता हूँ दराज कद की काला जहां असेब होगा, अब वो असेब था, जहां असेब होगा जिस शहर में, जिस घर में, जिस गली में, बच्चे झगड़ना शुरू हो गए हैं, सर पकड़ा जाता है, पेट में ये हो रहा है, चीजें गायब हो रही हैं। अब लोग इसको भी रद्द करते हैं बगैर दलील के, बगैर इल्म के, ये जुल्म है, ये उम्मत पर जुल्म है, उसको आगाह करो। फिर उसके बारे में उसके बचने का तरीका भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया। आप मुझे ये बताएं कि आयतुल कुर्सी का किसने बताया, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला ने, किस माल का पहरा दे रहे थे नबी अलैहिस्सलाम के, जो ज़कात जो फितराना था आप उस पर पहरा दे रहे हैं, लेकिन तशवीश ये है कि मैं पहरा पूरा दे रहा हूं मगर माल कम होता जा रहा है। हमें तो सिर्फ इतनी हदीस बयान की गई ना कि वो परेशान हो गए, फिर उसने उन्होंने उसको पकड़ा, अल्लाह अकबर कबीरा, वो परेशान होकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाते हैं। तफसीर इब्न कसीर में आपको ये आयतुल कुर्सी की तफसीर में आपको इसका पूरा वाक्या मिलेगा। जब बात को पूरा किया जाए ना, फिर हो सकता है कि मुझे नहीं समझ आई तो सुनने वाले को समझ आ जाए। इल्म किसी का किसी विरासत नहीं है, अल्लाह जिसको चाहे अता कर दे, जिसको चाहे समझ अता कर दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं पहरा सही दे रहा हूं, उसके बावजूद माल कम हो रहा है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको चंद अल्फाज सिखाते हैं, सुभान मन सखर काल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये पढ़ो। माली थे ना, मालम भी थे,
तरीका किसने बताया? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने साथी को। उससे पहले तो वो नहीं जानते, वो पता ही नहीं कि माल क्यों जा रहा है। हम आज बैठकर फलसले झाड़ते हैं, उन्होंने आकर इसको पढ़ना शुरू किया तो क्या देखते हैं कि एक बंदा चादर बिछाकर माल को समेट रहा है। पहले उसको क्यों नहीं नजर आया? बाद लोग कहते हैं जी कि अल्लाह कुरान में फरमाते हैं कि जिन इंसानों को देख सकते हैं, इंसान जिन्नों को नहीं देख सकते, जिन इंसानों को देख सकते हैं फरिश्तों को भी देख सकते हैं। इंसान जिन्नों को असल रूप में नहीं देख सकता, जिन किसी भी रूप में आ सकता है सामने, बीवी बन के आ सकता है, नहीं बन सकता तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का असल चेहरा मुबारक जो है वो नहीं बना सकता, बाकी वो दुनिया की हर चीज बन के आपको गुमराह कर सकता है। अल्लाह ने उसको ताकत दी है, उसने दुआ की, अल्लाह ने उसकी दुआ को कबूल किया, क़यामत तक के लिए मोहलत मांगी, अल्लाह ने दी। अब वो इंसान के रूप में देखते हैं, बुरहर रजी अल्लाह ताला, उन्होंने देखा एक बंदा चादर बिछा रहा है और माल समेट रहा है, मैंने उसको पकड़ लिया। इस तरह तीन बार होता है। अल्लाह के नबी को तो अल्लाह ने रवि से बता दिया वही से, तीसरे दिन आपने फरमाया हाँ अबू रहरा तुम्हारे मेहमान का क्या हाल है? अर्ज की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज फिर आया था, आज तो मैंने उसको पकड़ लिया, मैंने बोला अब तो तुझे नहीं मैं नहीं छोड़ूंगा, अब मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लेकर जाऊंगा। बड़ा रोया, कहने लगा अच्छा मुझे तू छोड़ दे, मैं तुझे ऐसे कलमे सिखाता हूँ, तू वो पढ़ लिया करो, आइंदा मैं नहीं आऊंगा। अब ये सहाबी रसूल है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमानत उसके पास है और सही हदीस है। आपने फरमाया फिर क्या कहता है? वो कहता है कि तुम आयतुल कुर्सी पढ़ लिया करो तो फिर मैं नहीं आऊंगा। आपने फरमाया बात तो सही कर गया है झूठ। इसी तरह का वाक्या अय्यूब अंसारी के घर में, उनके घर में बंद बोरा है, उसमें से खजूरें गायब हो रही हैं। वो हैरान है कि मैं कोई बंदा नहीं है और खजूर कहाँ जा रही है। वो फरमाते हैं कि मैं छुप के खड़ा हो गया कि देखूं कौन है, अचानक एक इंसान मां जानवर लुमदार होता है। मैंने आगे बढ़ के उसको पकड़ा, मैंने बोला तू कौन है? उसने बोला मैं शैतान, मुझे पता चला है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक नबी आवाज आए हैं, उनकी उम्मत पर सदका हलाल हो गया है, तो मैं उसमें से हिस्सा लेने आया हूं। मैंने जब उसको पकड़ा तो उसका हाथ इस तरह था जैसे कुत्ते के हाथ हैं, बालों से भरा हुआ। फिर इस तरह एक और सहाबी है उनके, हमारे पास दलील के बगैर किसी चीज को रद्द करना ये जहालत है। अल्लाह भी समझाने के लिए मक्खी मच्छर की मिसाल देता है, और एक बात मेरी अकल में आती नहीं और मैं दुनिया को गुमराह करता जा रहा हूं। बीमारी नबियों को शैतान के छूने से बीमारी लगी, अय्यूब अलैहिस्सलाम को बीमारी लगी नहीं लगी? उसने क्या क्या अल्लाह ने उनके लफ्ज नकल किए कि नहीं किए? अल्लाह ने फरमाया कि मेरे बंदे अय्यूब ने मुझको ना अदा की, ये अल्लाह कह रहा है ना, रब्बी अन्नी मस्सनी शैतान बिनुस्म व अज़ाब, ये किसके लफ्ज हैं? वो बयान करने वाला अल्लाह है कुरान में। फिर अल्लाह ने उसका इलाज भी बताया, कुरान में मौजूद है, रब्बी अन्नी मस्सनी यज़ुर्रु व अंता अरहमुर राहिमीन, ये छूता है। आपने फरमाया बाद लोग बहसों में लगे हुए लोगों को गुमराह करने के लिए बगैर किसी तहकीक के अपने फलसफे झाड़ रहे हैं, अकली दलीलों से तुम लोगों को गुमराह कर रहे हो, लोगों को अल्लाह के दीन से दूर कर रहे हो। मेडिकली मसल याद रखें, दो किस्म की बीमारी होती है, एक उज्वी होती है, एक जिन्नाती होती है। जैसे मिर्गी की बीमारी ज्यादातर 99% ऑनलाइन बात कर रहा हूं, ये ज्यादातर जिन्नाती बीमारी है, 1% उज्वी बीमारी होगी, किसी चोट की वजह से कुछ हो गया ये। अच्छा उसके बाद बुखार है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये शैतान से है, शैतान आग से है, आग को पानी से बुझाओ। दुआएं बताई हर मौजू की,
लेकिन मैंने नहीं पढ़ा तो मैं कैसे इनकार कर सकता हूं? हो सकता है किसी और ने पढ़ा हो, लेकिन गुमराह तो मत करो लोगों को, अल्लाह की तरफ लाओ, उनको दुआओं की तरफ लाओ, उनको बताओ तुम कैसे बच सकते हो, मेरे नबी ने बताया। एक साहबी अर्ज करता है, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुछ दिनों से मेरी नमाज में बड़ा ही खलल आ रहा है, मेरे साथ एक बंदा आया है, नमाज पढ़ता है, सुभान अल्लाह कैसी वो नमाज है, आप दुआ फरमाएं कि मैं उस तरीके से नमाज पढ़ूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, तुझे सूरह बकरा की दो आखिरी आयात आती हैं, मालिक इलाज बता रहा है, जानता भी है कि वो कौन है। ये नबी की बात है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मस्जिद नबवी की बात है, आपकी मौजूदगी की बात है। और सही हदीस है, किस्सा नहीं है, कहानी नहीं है कि बुजुर्गों से सुना तो बुजुर्गों ने कहा, यह नहीं है। आपने फरमाया बकरा की दो आयात को पढ़ा करो। अब यहां पर हदीस में ना तादाद बताई ना टाइम बताया। अब कुछ दिनों के बाद जब मिलते हैं तो आपने फरमाया, हाँ भी क्या हाल है तेरी नमाज का? अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहतर हो गई, इलाज हो गया है जी, तेरे साथी का क्या हाल है? अर्ज की, या रसूलल्लाह उस दिन से वो नहीं आ रहा। आप मुस्कुराए, आपने फरमाया वो शैतान था, इंसानी रूप में आके तुझे गुमराह कर रहा, मस्जिद में तुझे अपनी तरफ से लगा दिया, तेरे दिल में वसवसा डाल रहा है कि देखो तू तो नमाज ही नहीं पढ़ता, देखो मुझे, मैं नमाज पढ़ रहा हूं। ये इलाज बताया, साहबी को तकलीफ हुई। अच्छा, एक साहबी आके अर्ज करता है, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुछ दिनों से मुझे आपके बारे में, अल्लाह के बारे में, कुरान के बारे में, इस्लाम के बारे में बड़े अजीब वसवसे, गंदे ख्याल आ रहे हैं। कितनी बड़ी तकलीफ है ये। आते हैं लोग हमारे पास, कई लोग खुदकशी कर लेते हैं कि मेरे मुंह से, मेरे दिल में अल्लाह के बारे में, नबी के बारे में गंदी बातें आ रही हैं, वो इससे अपने आप को हलाक कर लेते हैं। नबी से तो पूछो। आपने फरमाया, उसे जब उससे सुना कि या रसूलल्लाह आपके बारे में बुरे ख्याल आते हैं अल्लाह के बारे में, आपने फरमाया ये पढ़ा कर, आप ये आप इलाज बता रहे हैं, आमंतु बिल्लाहि व रसूलिही, आमंतु बिल्लाहि व रसूलिही, ये हो वल अव्वल वल आखिर व ज़ाहिर वल बातिन, वो हो व कुल शैइन अलीम। उसने ये पढ़ना शुरू किया, अल्लाह ने इसके शिफा दी। कितनी बड़ी ये बीमारी है, वसवसे हैं, नहाते हो पानी बाद लोग पानी को जाया करते रहते हैं, घंटों लगे रहते हैं, आओ नबी से पूछो। आप सुन फरमाया कि जिसको इस किस्म का मसला हो, यानी कि वुजू के बारे में, गुस्ल के बारे में वसवसे आए, तो वो क्या करे? वो कहे आउज बिल्लाह मिन वल्हान, इस जिन का, शैतान का नाम बताया जो तुम्हें इसमें तंग करता है, आउज बिल्लाह मिन वल्हान, ये नबी ने बताया, ये इलाज बताया। नहीं जी, ये नफ्सियाती मरीज है, इसको ले जाओ डॉक्टरों के पास, वो इसको नशे के टीके लगाते हैं और बेड़ा गर्क उसका हो गया। जिन चाहता ही नशा है, शैतान चाहता ही नशा है। आपने देखा नहीं मलंग वगैरह ये मजारों पर क्या करते हैं, चर्च से भंगे पीते हैं ना, ये उनकी जरूरत होती है। वो नशे में जाएगा मरीज और ज्यादा बीमार हो जाएगा। इलाज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया। अच्छा, अब नमाज में तुम्हें बहुत तंग हो रहे हो, वसवे आ रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जब भी आप तावज पढ़ते हैं, आप तीन चीजों से अल्लाह की पनाह मांगते हैं, औज़ु बिल्लाहि समी अलीम मिन शैतान रजीम मिन हमदही व नफ़खही व नफ़सी। अल्लाह तो समी अलीम है, मैं मोहम्मद तेरी पनाह में आया इसके, इस शैतान के वसवसों से, इसके जादू से और इसके फूंकों से। ये जिन जादू भी करता है, वसवसे भी डालता है। पूरा कुरान स्टार्ट होता है अल्लाह की तारीफ के साथ, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, और मुकम्मल कहां हुआ? मिन शर्रिन नफ्फासाति फिल उक्ना अल्लज़ी युवस्विसु
في صدور الناس من الجنة والناس. بس اتنی بری بیماری ہے جس کو تم نفسیات کی بیماری کہتے ہو, اللہ کہہ رہا ہے یہ جن سے ہے یا انسان سے ہے. کیا ہوتا ہے, معالجینوں کے پاس لوگ جاتے ہیں, وہ ان کو ڈرا دیتے ہیں, ہاں جی بھائی تجھ پر جادو ہوا ہوا ہے, تیری کسی نے کیا ہوا ہے اپنوں میں. گھروں میں سب کچھ پتا ہے, گھروں میں ڈسکس ہوتی رہتی ہے. اللہ نے ہر انسان کے ساتھ ایک جن شیطان پیدا کیا ہے جو اس کا ہمزاد ہوتا ہے, وہ سب کچھ جانتا ہے. جب میں نے ایز اے انسان اللہ نہ کرے وسوسہ ڈال دیا, بھائی تجھ پر تو جادو ہوا ہوا ہے. اور زیادہ تر ہمارے پاس جو مریض آتے ہیں جب ہماری اسسمنٹ ہوتی ہے تو ان میں زیادہ تر نظر کے لوگ ہوتے ہیں, یا بدوائے یا نظر. ہم تین چیزوں کا علاج کر دیتے ہیں, شفا تو اللہ نے دینی ہے, کوئی دعویٰ نہیں ہے, لیکن بدعا کا علاج ہمارے پاس نہیں ہے. اور جادو سے اور جن سے زیادہ خطرناک جو بیماری وہ نظر ہے. آپ نے فرمایا میری آدھی امت قبروں میں چلی جاتی ہے نظر کی وجہ سے, آدھی امت. جوان اونٹ ہنڈیا میں پک جاتا ہے, جوان قبر میں چلا جاتا ہے. یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات قیامت تک کے لیے ہے. اس لیے اب ہمیں بچنا ہے ان چیزوں سے. یہ جادو بھی کرتا ہے. اب سب سے پہلے جو میری صبح جو ہوتی ہے, میرے اپنے عمل سے مجھ پر پہلے ہی جادو ہو جاتا ہے. اور نبی سے پوچھتے ہیں کیسے ہوتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے فرمایا فجر کے وقت یہ آتا ہے, انسان کی گدی کے پیچھے تین گرے لگاتا ہے. ہے نا حدیث. اب گرے لگانا کیا ہے, من شر النفاثات فی العقد. میں اللہ کی پناہ میں آیا نا, تین آتا جا رہا ہوں, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق. موضوع کیا ہے, پناہ کس کس سے, اس رب کی جو پھاڑنے والا ہے, جو اندھیرے کو پھاڑ کے صبح لانے والا, اتنی بڑی قوت والا رب. اور اس پر یقین تو کر لو پہلے. جب یہ پڑھو گے من شر ما خلق, کہ وہ شر جو تو نے پیدا کیا ہے میں اس کے شر سے تیری پناہ میں آتا ہوں, کیونکہ مجھے تیرے علاوہ کوئی پناہ نہیں دے سکتا. من شر غاسق اذا وقب, موضوع چل رہا ہے پناہ. من شر النفاثات فی العقد, جو پھونکے مار کے گرے لگاتی ہیں. من شر حاسد اذا حسد, معمولی چیز نہیں ہے یہ. اب گرے لگانے والوں کی بھی پناہ میں, حاسدین کی بھی پناہ میں آ گئے. حسد کسی سے بھی ہو سکتا ہے, بھائی بھائی سے کر سکتا ہے. اب ہمیں بچنے کے لیے کیا کرنا ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں طریقے بتا دیے. اب جب وہ سوتا ہے فجر کے قریب, جن شیطان آتا ہے اس کی گدی کے پیچھے گرے لگاتا ہے تین. جب وہ نماز کے لیے جاگتا ہے تو پہلی گرے خود بخود کھل جاتی ہے. تحقیق کر لیں, علماء آپ کے پاس بہت ہیں. جب وہ وضو غسل کرتا ہے تو دوسری گرے کھلتی ہے, جب وہ نماز پڑھ چکتا ہے تو تیسری گرے کھلتی ہے. اب مجھے بتائیں کہ جو نماز پڑھتا ہی نہیں, فجر کے وقت اٹھتا ہی نہیں ہے, تو گرے پہ گرا لگے گی تو پھر کیا ہوگا, کھلے گی. پھر آپ نے فرمایا کہ شیطان اس کے کان میں پیشاب کر کے چلا جاتا ہے. یہ نبی دوسری حدیث ہے کہ منہ میں پیشاب کر کے چلا جاتا ہے. تو پھر تو ہونا ہی ہونا ہے, بیڑا گھر تو ہونا ہی ہونا ہے. کیونکہ جو فجر نہیں پڑھتا وہ اللہ کی ذمہ داری سے نکل جاتا. اللہ کہتا تو میری ذمہ داری سے نکل گیا. کتنے لوگ نماز پڑھتے ہیں, کتنے لوگ آتے ہیں مساجد کے اندر. بچنے کا طریقہ ہے نا, اس کے بعد فجر کے بعد اگر تم نے تین بار اخلاص فلک نس پڑھ لی, فجر اور مغرب کے بعد, یہ طریقہ ہے بچنے کا. کس کس سے بچوں گا, جادو تو ہاتھ لگانے سے بھی ہو جاتا ہے. جادو تو پھینکا جائے اس سے گزر جائے بندہ, تو آپ دیکھتے ہیں کئی لوگ آتے ہیں, یہ ہمارے گھر کے آگے تیل پڑا ہوا تھا, ہمارے گھر کے آگے دالیں پڑی ہوئی, کالے چنے تھے, سری پڑی ہوئی ہے جی, ہمارے گھر کے آگے ریچھ مرا ہوا تھا جی, بندر مرا ہوا تھا جی, بلی مری, کبوتر.
आप ऊपर से टापे नहीं, आपके ऊपर असर हुआ नहीं। हमारे घर में खून के छींटे आते हैं जी, कपड़े कटते हैं जी, तो ये कौन काटता है? ये शैतान जिन है, हैं? क्यों कि उसने भी जादू करना है और जिन ने भी, इंसान ने भी मिलके भी जादू करना है, जिन खुद भी करता है। अब इन सारी चीजों से मैंने कैसे बचना है? नजर से, हसद से, जादू से कैसे बचना? नमाज 5 वक्त पढ़ो, सुबह शाम के अज़कार हैं बड़े मामूली से, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मा इस्मी शैय्युन फिल अर्ज़ि वला फिस समाइ वहुवा समीउल अलीम 3 बार पढ़ लो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गारंटी है कि सुबह पढ़ने वाला शाम तक कोई कायद, कोई आसमान और जमीन में चीज शह नहीं है जो उसको जर पहुंचा सके। गारंटी किसने दी? कायनात के सच्चे बंदे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर उसके बाद हस्बी अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह 7 बार पढ़ो, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, या अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार। ठीक है, अब हमें ये समझाया गया, इसका तर्जमा ये किया गया कि जी हमें दोज़ख की आग से बचाना, तो बाकी आगें हर आग से अल्लाहुम्मा अजिरनी मिनन नार 7 बार पढ़ना है। जिन भी आग से है, मैंने तजर्बे से ये सीखा, जब मैंने जिन पर ये पढ़ी अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, तड़पना शुरू हो गया। मुझे फिर पता चला कि ये हम गलत तर्जुमा करते हैं कि नहीं सिर्फ आखरत की आग से, तो दुनिया की आग, जिन भी आग से बना हुआ है। आप सोचिए, इसको सोच के पढ़ना है, और जब तक आप नियत नहीं करेंगे किसी भी चीज की, वो आपके लिए नहीं है सही। क्यों कि नियत जरूरी है हर अमल के लिए। जब आप सुबह पढ़ें, बच्चों को सिखाएं, नया घर बनाया, टॉयलेट में अभी कोई थूक भी किसी ने फेंकी, उसके बावजूद तुझे टॉयलेट जाना है तो क्या करना है? अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिनल खुब्सि वल खुबैस, किसने बताया, किसको आता है, किसने सिखाया? बड़े बड़े फिलासफर आते हैं, हाँ जी ये बड़ी बीमारी है जी, ये हो गया, वो हो गया, और नबी से पूछते हैं बीमारियां क्या हैं, ये नई नई बीमारियां कहां से आ रही हैं? अब पूछो तो सही नबी अलैहिस्सलाम से। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, ए महाजरीन की जमात, मैं उन 5 चीजों से अल्लाह की पनाह पकड़ता हूं जिसमें अल्लाह तुम्हें ना, तुम्हें उनसे महफूज रखे। 5 चीजों से पनाह, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात गौर से सुनिएगा। जब फहाशी आम होगी और लोग उसको बुरा नहीं जानेंगे, अल्लाह उनमें ऐसी बीमारियां, ऐसे रोग फोड़ देगा जो पहलों में नहीं थे। कोरोना था पहले, अब तो कोरोना की नानी भी आएगी, हाँ जी। ये बीमारियां जो नई नई हैं, एड्स ही, ये मोहम्मद सल्लम ने फरमाया ना, कोरोना से सबसे ज्यादा कौन से इलाके मुतासर हुए? यूरोप, अमेरिका। ठीक है, जब आपने फरमाया, क्योंकि आप खाली मुसलमानों के नबी थोड़ी, आप तो रहमतुल आलमीन हैं, ये तो वो जात है जिसके नाम पर दुरूद पढ़ो तो तुम्हारे पर अल्लाह खुद रहमत भेजता है। जब फहाशी आम होगी, आज आपने घरों में देखो बच्चों को तंग कपड़े पहनाते हो, तुम लोग नहीं पहनाते, बच्चियां बच्चे पतलूने छोड़ के बिल्कुल ऐसे पजामे पहनती हैं, ये फाशी नहीं तो और क्या है? बेटी बाप के सामने सीना नंगा, बाल खुले हुए, कोई नहीं, ये क्या है? ये सारा कुछ ये क्या है? मैं दूसरों को देखा नंगा तो उसको फाश बोल दिया, मैं अपने आप को भी देखू ना, और नहीं है, आप महसूस कर रहे हैं कि आए हुए हैं। जब फांसी आएगी लोग उसको जी, अब बच्ची कॉलेज जाती है, क्या करें? अल्लाह अल्लाह,
पाकिस्तान के लिए दुआ मांगो। अल्लाह जो मेरे पाकिस्तान के लिए मुखलस है उसकी नस्लों की हिफाजत करना, जो मेरे पाकिस्तान के लिए मुखलस नहीं है जो भी है या अल्लाह उसकी नस्लों को बर्बाद कर दे। बड़ी अज़ियत में हम लोग ना उधर, ये दुआ मांगो। जब अल्लाह क्या करेगा, हमारे ऊपर जालिम हुक्मरान मुसल्लत कर देगा, महंगाई का अजाब होगा। हम कहते हैं इस वजह से महंगाई हुई, इस वजह से मदीने में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आके सहाबी अर्ज करता है, यार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ी महंगाई होगी है। आपने फरमाया महंगाई ऊपर से होती है, ये डॉलर ऊपर से होता है, बढ़ता है कम होता है, क्योंकि जिसने जब तुम रहमान से तगाफुल करोगे मैं तुम्हारी मईशत तंग कर दूंगा, ये अल्लाह कह रहा है। इस तरफ तो कोई आता ही नहीं है, उसी तरह मैं दूध में पानी डाल रहा हूँ, उस तरह झूठ के माल में बेचा जा रहा हूँ, हर चीज मेरे अंदर, ना कोरोना से डरा ना कि अब सलाब से, वही अब सलाब आया हुआ है, एक खेमा 4,000 का 20,000 का नहीं मिल रहा, कोई डर नहीं रहा। और डर ही तुम्हें रिजक देगा, जो अल्लाह से डर गया अल्लाह उसको ऐसी जगह से रिजक अता करेगा जो उसके गुमान में भी नहीं होगा, ये कुरान कहता है। और अस्तग़फ़ार वो नहीं कि काम करता जा रहा हूं और अस्तग़फ़ार पढ़ता जाऊं, तोबा तोबतुन नसू, ये नहीं रात को पी दिन को तोबा की, हाथ से जन्नत रिंद के रिंद रहे हाथ से जन्नत न गई, ये नहीं होगा। तोबा करो, अस्तग़फ़ार पढ़ो, तुम्हें रिज़क मिलेगा, रब कह रहा है, मान लो मेरे रब की बात, अपना मुहासबा करो। हर वो ऑफिसर, हर वो जो उसका मुताहत है, हर वो बंदा बड़ा है या छोटा है, जनरल है या जज है, अस्तग़फ़ार पढ़ो, अल्लाह का वास्ता है, बर्बाद हो जाओगे, नस्लें भी बर्बाद हो गई हैं। अल्लाह अकबर, बहुत अजीब, हमारे पास ऐसे ऐसे केस आते हैं, हम ना पढ़े थे ना सुने थे, वल्लाहिल अज़ीम, कि जो जो हाल बच्चों का होता है, बच्चियों का होता है, यकीन करें कि बाज़ को हम डर जाते हैं कि ये कहीं इधर ही ना कट जाए, मरीज आकर बैठा है एकदम उसको कट लगने शुरू हो जाते हैं, टांके 10-10, 15-15 लगने पर हमें लगवाने पड़ते हैं। इतनी दिलेरी है, शैतान को ताकत किसने दी, शैतीन को किसने ताकत दी, मैंने खयानत करके ना मैंने झूठ पे काम किया, झूठ को मैं गुनाह नहीं समझता, हालांकि झूठे पर अल्लाह ने लानत भेजी है, जब लानत होती है फिर रहमत नहीं होती। हम गीबत करते हैं, मुर्दार का गोश्त, मुर्दे भाई का गोश्त खाते हैं,
कोई मजलिस नहीं छोड़ते जहां पर हम बैठ के अब किसी की गिबत नहीं करते। अल्लाह फरमाता है और गिबत करने वाले ने किसने क्या किया, गोया कि उसने मुर्दे भाई का गोश्त खाया, तीन हराम खाए उसने, एक मुर्दार, एक इंसान और एक भाई। एक वाला हराम का खाने से 40 दिन की इबादत कबूल नहीं। जैसे ही एक हज खत्म होता है मुसलमानों पर एक अजाब शुरू होता है, किसी न किसी मुल्क पर अल्लाह का अजाब आता है। मुसलमान मुल्कों में जाओ स्टडी करके देख लो, अभी हज खत्म हुआ सलाब आ गया पाकिस्तान में, इससे पीछे जाते जाओ क्या क्या होता है हमारे साथ। अगर किसी काफर मुल्क से नहीं कुछ होता तो फिर ऊपर से रब पत्थर बरसाता है। अल्लाह हमें माफ फरमाए, गीबत मत करो, हसद मत करो, बद इखलाकी छोड़ो, उसको अगर इसलाह कर सकते हो तो करो, वरना उसको लिए मगफिरत की दुआ मांगो। एक सहाबी वजू कर रहा है और तौबा अस्तगफार इतनी शिद्दत से कर रहा है कि वो दूसरा सहाबी कहता है क्या हो गया, क्या करके आए हो, कोई जुना करके आए हो? नहीं नहीं मैंने फलां की गीबत की, नबी ने फरमाया कि गीबत जुना से बड़ा गुनाह है, कभी मैंने इसको गुनाह समझा। मैं मसल्ले पे बैठ के, मसल्ले पे अल्लाह के नबी के मसल्ले पे बैठा हुआ, मैं गीबत करके उसको उसके खिलाफ कर रहा हूं, उसके दिल में बुग़्ज़ भर रहा हूं, हैं कर मैं दीन का काम रहा हूं। अल्लाह अकबर कबीरा, अल्लाह अकबर, कु अनफुसकुम व अहलकुम नार, अल्लाह का वास्ता अपने आप को बचाओ, बद इखलाकी छोड़ो। अल्लाह के नजदीक सबसे बदतरीन वो शख्स है जिसका इखलाक अच्छा नहीं है। मेरे भाइयों, ये चंद बातें हैं, नहीं है ये बड़ी बातें हैं, छोटी नहीं है। सुबह शाम के अज़कार, गीबत से बचो, झूठ से बचो, खयानत मत करो। यही बहरीन से एक वक्त जाता है नबी के पास सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ईमान लाने के बाद आप वुजू का, नमाज का टाइम है, वुजू फरमा रहे हैं, तो वो लोग जो ईमान लाए वो अकीदत से कोई मट्टी को हाथ लगा के मुंह पे लगा रहा है, कोई पानी आपका बचा हुआ ले रहा है, आपने फरमाया ये क्या कर रहे हो? अर्ज कीजिए, या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपसे अकीदत है, आपने फरमाया मेरी अकीदत ये नहीं है, मेरी अकीदत ये है झूठ ना बोलो, खयानत ना करो, हर मामले में खयानत, यानी पैसों की खयानत नहीं, खयानत ना करो, हमसाए को तंग ना करो। अल्लाह मुझे आपको समझ अता फरमाए। ये कुव्वतें, ये चीजें देती हैं कुव्वत शैतान को। अब्दुल्ला बिन मसूद फरमाते हैं, एक मरतबा मेरा जो हमदाद शैतान है वो आकर मेरे सामने खड़ा हो गया, वो कहने लगा अल्लाह के बंदे बस कर दे, तेरे अमाल ने मुझको चिड़िया से भी कमजोर कर दिया, जब मैं तुझ पर आया था ऊंट से बड़ी ताकत थी मेरे अंदर, अब इसको कुव्वत मैंने देनी है या इसको कमजोर मैंने करना है अपने अमाल से। तो अल्लाह तबारक तआला मुझे आप सबको समझ अता फरमाए। अल्लाहुम्मा अरिना अल-हक्का हक्कन वरज़ुक़ना इत्तिबाअहु व अरिना अल-बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबहु व अरिना अल-हक़ीक़ता इल-अशयाइ कमा हिया। اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما الحمد لله على كل حال واعوذ بالله من حال اخر النار। मेरे भाई किसी ने सवाल करना है तो वो कर सकता है। बिस्मिल्लाह।